नमस्कार। और आज हम खड़े हैं जर्मन सेडान के सामने जिसका नाम है मर्सिडीज AMG C क्लास। 1982 में लॉन्च हुई थी और ये 2024 का 6th जनरेशन वेरिएंट आप देख रहे हैं। सिर्फ पेट्रोल में एक ही मॉडल आता है C43 फॉर्मेटिक, जिसकी कीमत है शोरूम 98,25,000 रुपीज। ये C क्लास का हाई परफॉर्मेंस वर्जन है। स्टैंडर्ड C क्लास की कीमत शुरू होती है 60,85,000 रुपीज से। W206 कोड नेम इस जनरेशन C क्लास का। जर्मनी के फल्टरबाग शहर में इसकी असेंबली होती है। बलास फिल्सर और गॉर्डन वैगनीर ने मिलकर इसे डिजाइन किया है। फॉर्मेटिक ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम है। मर्सिडीज बेंज के मॉड्यूलर रियर आर्किटेक्चर MRA2 प्लेटफॉर्म बनी है C क्लास, जिसपे S क्लास, E क्लास, GLC और CLE भी बने। इसमें माइल्ड हाइब्रिड सिस्टम है। 3 साल की वारंटी मर्सिडीज देती है C43 पे, जिसे आप 6 साल तक एक्सटेंड करा सकते हैं। और पावरफुल C63 वेरिएंट भी आता है, बट वो अभी इंडिया में अवेलेबल नहीं है। वेट स्टार्ट ऑफ क्लच है। हीट और नॉइज इंसुलेटिंग एकॉस्टिक ग्लास है। फ्रंट सेंसर्स हैं और ये स्प्लिटर, AMG स्पेसिफिक रेडिएटर ग्रिल, मर्सिडीज स्टार, फ्रंट कैमरा, AMG का लोगो, AMG की बैजिंग और ये है डिजिटल हेडलाइट 1.3 मिलियन पिक्सल्स के साथ। ये HD सिस्टम रोड कंडीशन के हिसाब से लाइट अडेप्ट करेगा। हाई परफॉर्मेंस हेडलाइट्स हैं। बोनेट पे डिजाइन, रेन सेंसिंग वाइपर्स हैं, सनरूफ है, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ऑटो डिमिंग आउटसाइड मिरर्स हैं, लोगो प्रोजेक्शन, कैमरा और टर्न इंडिकेटर के साथ। टर्बो इलेक्ट्रिफाइड की बैजिंग, साइड स्कर्ट्स, 4.8 मीटर लेंथ है, 1.4 मीटर हाइट है, 1.8 मीटर विड्थ है, 12 मीटर टर्निंग सर्कल है, लगभग 1800 kg कार्गो वेट है, 2300 kg ग्रॉस वेट है और 1800 kg तक का वजन खींच सकती है C43 AMG। टिंटेड ग्लास है और ये है 19 इंच के 5 ट्विन स्पोक डिजाइन में ग्रे AMG लाइट अलॉय व्हील। आगे और पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे। आगे 245/40 ZR 1998Y और पीछे 265/35 ZR 1998Y मिशलिन पायलट स्पोर्ट 4S टायर्स मिलेंगे। ये पोलर व्हाइट कलर आप देख रहे हैं, ब्लू, ब्लैक, ग्रे, रेड और सिल्वर कलर का भी ऑप्शन है। एस्टेट बॉडी स्टाइल में भी आती है C43, बट उसे अभी इंडिया में नहीं लाया गया है। रियर सेंसर्स हैं, रिफ्लेक्टर्स हैं, राउंड ट्विन टेल पाइप ट्रिम्स हैं, AMG एग्जॉस्ट सिस्टम है, एप्रन है डिफ्यूजर के साथ। मर्सिडीज स्टार, C43 मॉडल की बैजिंग, AMG की बैजिंग और ये है फुल LED टेल लैंप, AMG लिप स्पॉइलर, हाई माउंट स्टॉप लैंप और यहां से भरेंगे पेट्रोल। और ये टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन, AMG राइट कंट्रोल स्टील स्प्रिंग सस्पेंशन है, अडेप्टिव एडजस्टेबल डैम्पिंग के साथ, बेहतरीन ड्राइविंग डायनामिक्स के लिए। डायनामिक्स सेलेक्ट के अंदर 5 ड्राइव मोड्स मिलेंगे, स्लिपरी, इंडिविजुअल, कंफर्ट, स्पोर्ट और स्पोर्ट प्लस। रेस स्टार्ट फंक्शन है फुल एक्सेलरेशन के लिए। रियर एक्सेल स्टीयरिंग है, कम टर्निंग सर्कल, बेहतरीन ड्राइविंग स्टेबिलिटी, स्पोर्टी स्टीयरिंग रिस्पॉन्स और हाई स्पीड सेफ्टी के लिए। F1 टेक्नोलॉजी से लिया गया इलेक्ट्रिक एग्जॉस्ट गैस टर्बो चार्जर है, फास्ट रिस्पॉन्स और डायनामिक ड्राइविंग एक्सपीरियंस के लिए। 3 साल का 24/7 मोबिलो सपोर्ट है, जिसमें आपको मिलेगा व्हीकल टोइंग फैसिलिटी, रिप्लेसमेंट व्हीकल, होटल अकोमोडेशन जैसी सर्विसेज मिलेंगे। C43 के सर्विस पैकेज की कीमत शुरू होती है 1,50,000 रुपीज से। सेफ्टी के अंदर 7 एयरबैग्स, एक्टिव बोनेट, ABS, अटेंशन असिस्ट, ब्लाइंड स्पॉट असिस्ट, सेंटर लॉकिंग, चाइल्ड लॉक, प्री सेफ एक्सीडेंट नॉइज प्रोटेक्शन, एक्टिव ब्रेक असिस्ट, एक्टिव पार्क असिस्ट, पार्कट्रॉनिक के साथ, टायर प्रेशर माउंटिंग सिस्टम, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम, फर्स्ट एड किट, ISO फिक्स चाइल्ड सीट माउंटिंग और गार्ड 360 डिग्री व्हीकल प्रोटेक्शन मिलेगा। मर्सिडीज मी कनेक्ट है, जिसमें आप स्मार्टफोन ऐप से कार के कई फीचर्स एक्सेस कर सकते हैं, जैसे व्हीकल मॉनिटरिंग, व्हीकल स्टेटस, रिमोट डोर लॉक अनलॉक, स्पीड अलर्ट, रिमोट इंजन स्टार्ट स्टॉप, इमरजेंसी कॉल, विंडो सनरूफ ओपन क्लोज, जियो फेंसिंग, व्हीकल फाइंडर, हॉर्न लाइट फ्लैश, सर्विस ऐप, एलेक्सा और गूगल होम इंटीग्रेशन। कई एक्सेसरीज भी अवेलेबल हैं, जैसे AMG रूफ बॉक्स, हब कैप्स, वॉल कैप्स, LCD प्रोजेक्टर, फ्लोर मैट्स और बहुत कुछ। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ पे मिलेगी 455 लीटर की बूट स्पेस। सीट फोल्ड करने के बटन, लाइट दी गई है, फर्स्ट एड किट, स्पेयर व्हील, टूल किट। एक्सेसरीज में रेक्टिफायर, स्टोरेज क्रेट, कूल बॉक्स भी आपको मिलेंगे, जो आप बूट में रख सकते हैं। 1 टच से ही क्लोज जाएगा बूट। आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं।
15 स्पीकर, 710 वॉट्स का बर्मेस्टर 3D सराउंड साउंड सिस्टम मिलेगा C43 में साउंड पर्सनलाइजेशन के साथ। 1 टच ओपन क्लोज पावर विंडोज हैं ऑब्स्ट्रक्शन सेंसर्स के साथ। नीचे लाइट है, सनशेड, और ये है ब्लैक आर्टिको मैन मेड लेदर और माइक्रो कट माइक्रो फाइबर कॉम्बिनेशन अपॉल्स्ट्री। 40-20-40 स्प्लिट फोल्डिंग रियर सीट्स हैं, 64 कलर्स में एम्बिएंट लाइटिंग है, रेड सीट बेल्ट्स हैं, रेड स्टिचिंग है, 3 एडजस्टेबल हेडरेस्ट, सनशेड है पीछे, आर्म रेस्ट है, यहाँ पर 2 ग्लास होल्डर, स्मार्टफोन होल्डर, सीट के पीछे पॉकेट्स मिलेंगी, सनरूफ है, 2 AC वेंट, थोड़ी स्पेस, 2 USB पोर्ट, और ऐसे सकता है डैशबोर्ड, 3 स्टेज AMG पैरामीटर स्टीयरिंग है, AMG फ्लोर मैट्स हैं, हैंडल बार, हुक, रीडिंग लाइट। आइए ड्राइवर साइड डोर खोल कर देखते हैं। यहाँ पर भी डोर पे नीचे लाइट दी गई है, पावर विंडो की कंट्रोल्स, ORM के कंट्रोल, बूट ओपन करने का बटन, बॉटल होल्डर, काफी स्पेस, स्पीकर, डोर लॉक अनलॉक करने का बटन, सीट के कंट्रोल्स, 3 मेमोरी सीट के फंक्शंस हैं, और ये इल्यूमिनेटेड AMG स्कफ प्लेट, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल फ्रंट सीट्स हैं, मेमोरी और हीटिंग के साथ, स्पोर्ट सीट्स हैं, ये AMG की बैजिंग, स्पीड सेंसिटिव स्पोर्ट स्टीयरिंग है, AMG स्पोर्ट्स पेडल्स, AMG कारपेट्स, इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक, लाइट के कंट्रोल, AC वेंट, आर्मरेस्ट के अंदर काफी स्पेस, 2 USB पोर्ट, 3 मेमोरी सीट के फंक्शंस हैं पैसेंजर सीट के लिए, यहाँ 2 ग्लास होल्डर, 2 USB पोर्ट, वायरलेस चार्जर, कैमरा का बटन, ड्राइव मोड का बटन, हैजार्ड लाइट का बटन, फिंगरप्रिंट स्कैनर, और ये है 11.9 इंच का LCD इंफोटेनमेंट, सपोर्ट करेगा USB, लिंगोट्रॉनिक वॉइस कंट्रोल, MBUX नेविगेशन, लाइव ट्रैफिक इंफॉर्मेशन, फिंगरप्रिंट स्कैनर, एप्पल कारप्ले, एंड्रॉइड ऑटो, AMG ट्रैक बेस्ड वर्चुअल रेस इंजीनियर, FM और रेडियो, 2 जोन थर्मेटिक ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल AC है, असिस्टेंस, व्हीकल सेटिंग्स, सीट काइनेटिक्स, एम्बिएंट लाइटिंग, फोन, ये ड्राइव मोड, कंफर्ट, इंडिविजुअल, स्लिपरी, स्पोर्ट, स्पोर्ट प्लस, और ये 360 डिग्री कैमरा, नेविगेशन, इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, ऑटो स्टार्ट स्टॉप, 3 AC वेंट, हेड अप डिस्प्ले इंडिया में अवेलेबल नहीं है, लॉकेबल ग्लोव बॉक्स है, पैसेंजर साइड वैनिटी मिरर लाइट के साथ, ऑटो डिमिंग रियर व्यू मिरर, रीडिंग लाइट्स हैं, इमरजेंसी SOS का बटन है, और ये है पैनोरामिक स्लाइडिंग सनरूफ, हुक्स हैं, सनशेड, और ये ड्राइवर साइड वैनिटी मिरर लाइट के साथ, और ये है नापा लेदर और माइक्रो फाइबर में 3 ट्विन स्पोक AMG परफॉर्मेंस स्टीयरिंग व्हील, ये एग्जॉस्ट और ऑटो स्टार्ट स्टॉप बटन, इनको आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं, ये ड्राइव मोड सेलेक्टर, ये इंफोटेनमेंट, फोन, वॉल्यूम और वॉइस कंट्रोल, ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और क्रूज कंट्रोल, पैडल शिफ्टर्स, और ये है AMG स्पीड शिफ्ट MCT 9G 9 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन, ये वाइपर के कंट्रोल, इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग एडजस्टमेंट,
और ये है 12.3 इंच का LCD इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा RPM, स्पीड, गियर शिफ्ट इंडिकेटर, फ्यूल लेवल, कूलेंट टेम्परेचर, जी फोर्स और कई इंफॉर्मेशन। सुपर स्पोर्ट डिजाइन, ये स्पोर्ट डिजाइन, ये क्लासिक डिजाइन, और ये सर्विस इंफॉर्मेशन, सुपर स्पोर्ट डिजाइन। आइए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं पेट्रोल इंजन। तो ये है 2000 सीसी इनलाइन फर्स्ट सिलेंडर मर्सिडीज बेंज M139 पेट्रोल इंजन, 48 वोल्ट माइल्ड हाइब्रिड सिस्टम, नैनो स्लाइड टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रिक टर्बोचार्जर के साथ। 408 हॉर्स पावर है, 500 Nm टॉर्क है। 0 से 100 की स्पीड पकड़ेगी 4.6 सेकंड्स में। 250 km/h की टॉप स्पीड है और 11 का एवरेज मिलेगा। 66 लीटर के फ्यूल टैंक्स है। यही इंजन GLC 43 में भी यूज होता है। ये दुनिया का पहला सीरीज प्रोडक्शन इंजन है जिसमें इलेक्ट्रिक एग्जॉस्ट गैस टर्बोचार्जर है। मर्सिडीज बेंज M139 इंजन है ये। 408 हॉर्स पावर और 250 km/h की लिमिटेड टॉप स्पीड। तो कैसे लगी आपको मर्सिडीज AMG C43? हमें कमेंट्स में बताइए। थैंक यू।